तो गाइस अपने ब्रेक शूज़ का ग्रीसिंग कर ली है, मतलब कैम्स की। और उसका ब्रेक ड्रम पूरा साफ़ कर दी है और प्लेट इसकी अपन ने इसे में ऑयलिंग ग्रीसिंग कर चुके हैं अपन, ताकि अपना आवाज़ ना करे। जैसे कि दिख रही है कैम, ये अपन ने ब्रेक शूज़ में लगा दी है ब्लेड हल्का हल्का सा, ताकि अपना अच्छे से पकड़ ले और आवाज़ वगैरह ना करे। और इसी कैम जो होती है, अपन ने कैम खोल के अच्छे से ग्रीसिंग कर दी है, पेपर वहाँ के साफ़ कर दिए हैं ताकि जाम वगैरह ना चले। आपको भी अगर मतलब ब्रेक खोलते हो रॉयल एनफील्ड का, तो आपको ये अच्छे से पूरा खोल के ऑयलिंग ग्रीसिंग और अच्छे से क्लीन करके फिट करना है, ताकि हमारा पानी पड़ने में आवाज़ ना करें। कई बार क्या धुलाई होती है गाड़ी की, वॉशिंग वगैरह होती है तो आवाज़ करता है ब्रेक ड्रम को, स्पाकेट वाले ड्रम को, ठीक है ना। अच्छे से साफ़ करना हो। ये लगी अपनी वाशर ड्रम ब्रेड लगाने के बाद, और उसकी खांसी वाली वाशर और 30 नंबर का नट, और एक 18 नंबर का आता है और एक वाशर आती है कि अपना हो जाए कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, अब मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।